में आदमी फैसला करेगा कि कौन किसके हाथ साफ हुए थे और किसके हाथ से दुनिया निकली थी. ठीक है, सिस्टम गेट्स वीक, इट रिएक्ट्स रूथलेसली. सो व्हाट वी आर विटनेसिंग ओवर द इयर्स that the system is relatively more crunch, more hard, more brutal and more competitive, and it's excluding many people from the system. But the issue is that this exclusion process is being aestheticized. That is the issue. The system is being justified on aesthetical ground, although there is no, and the postmodernist, what postmodernist has done, they break the rational justification of modern universal ideals. But they said that although you cannot justify modern ideals on rational grounds, but it is possible that you can justify modern ideals on aesthetical grounds. मैं ये तो नहीं कह सकता कि मॉडर्न सिस्टम कंपेटिटिव है, यही रैशनल जस्टिफिकेशन है, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ मुझे खूबसूरत लगता है ये, सब लोग आगे बढ़े, स्पोर्ट्स हो, स्पोर्ट्स में सब लोग कंपेटिटिव हो, ये मुझे खूबसूरत लगता है, अच्छा लगता है. इट रिफ्लेक्ट्स द ह्यूमन स्पिरिट, इट रिफ्लेक्ट्स ह्यूमन करेज. So although I am not providing ultimate rational justification of this competitive mechanism, but I am providing an aesthetical justification of this system. So if you are moving against the current, so you have to sacrifice certain things, you have to face certain problems. But why? Because everything is being derived from particular system, particular mechanism of institution. So it is not possible for you to justify your critique which is not consistent with the rationale of a given system. If something is not consistent with the rationale of certain systems, for instance, is it possible for a media personnel to criticize the ultimate justification of digital technology in itself? Is it possible for him to criticize that television should not be the part of our life? Is it possible for him? If he will express these ideas, what will happen? He will not be able to survive. And people will ask you, if this is not consistent, what the hell you are doing here? Bhaga denge na wo. अगर वो ये समझता है, द इशू इज स्ट्रक्चरल इम्पोजिशन जो होती है, स्ट्रक्चर आपको कुछ करने नहीं देता. नो, आई थिंक दैट देर इज अ सोल्यूशन. द सोल्यूशन इज दैट व्हेन यू से दैट सिस्टम इज ओवरवेलमिंग, एंड इफ यू आर सेइंग दैट modern grand narratives are questionable because the postmodernists have questioned. Michel Foucault said, change is possible if you can change the discourse, but it takes years. That's why I'm saying that you should not consider yourself as the ultimate being to solve that solution. You can justify yourself as a member of that group of people, or maybe generations, who will be able to develop a particular kind of discourse. Jab Ibrahim ko aag mein phek diya, to wo aag mein phek diya, to wo chudiya jo thi ek chonch mein pani leke jaati upar se phek di. तो उन्होंने कहा, भाई शैतान बैठा हुआ था. उसने कहा, मैंने पक्का इंतजाम किया, कभी नहीं बुझेगी आग, और ये तुम चोंच में ले जा रही हो ना, इससे कुछ नहीं होगा, इवेपोरेट हो जाता है ये, तो फेंकोगी. तो उसने कहा, मैं उनमें शामिल होना चाहती हूँ जो इब्राहिम को बचाने वाले थे, बस मैं नहीं बचा सकती, लेकिन मैं उनमें शामिल होना चाहती हूँ जो इब्राहिम को बचाने वालों में. तो इशू ये है कि हम डिस्कोर्स को चेंज कर सकते हैं. डिस्कोर्स अभी ओवरवेलमिंगली मॉडर्न है, और कुछ लोग ये समझते हैं पोस्ट मॉडर्निज्म इज नॉट अ सॉल्यूशन. व्हाई? डिलूज जो है, डिलूज ने
वो कहा कि कैपिटलिज्म इज अ शिज़ोफ्रेनिक लाइफस्टाइल. बीमार था वो, तो मार्क्स के ऊपर जुमला लिख रहा था. तो वो 20 मिनट तक कोशिश करता रहा जुमला लिखने की, नहीं लिख सका. तो एक तो उसका स्टेट ऑफ माइंड ऐसी थी कि उस वक्त वो फेलियर महसूस कर रहा था. उसका जो असिस्टेंट था उसने कहा कि इज देयर एनी ट्रांसेंडेंस फ्रॉम द सिस्टम पॉसिबल. तो वो तो जुमला ही नहीं लिख पा रहा. उसने कहा आई थिंक देयर इज नो ट्रांसेंडेंस फ्रॉम द सिस्टम. बोले सो व्हाट यू आर डूइंग हियर. बोले यस व्हाट आई एम डूइंग हियर. कूद गया खिड़की से हॉस्पिटल की, मर गया. लेकिन मैं नहीं रह सकता इस सिस्टम में. तो इशू ये है कि डिस्कोर्स को तब्दील करना पड़ता है. यू कैन नॉट बी द होली रोमन एम्परर. तो आपके ख्याल में थियोडोसियस ने क्या किया होगा? अभी जरूरत है पॉप की ये करने की? पॉप ये कर सकता है? अभी नहीं कर सकता है, डिस्कोर्स नहीं है. लेकिन उस वक्त डिस्कोर्स इतना ताकतवर था पोप का कि थियोडोसियस 6 महीने तक चर्च के सामने घुटनों के बल खड़ा रहा. 6 महीने, 6 months, और वहीं कीचड़ में सोता था, वहीं बैठता था, वहीं खाता था. और जब पोप ने उसको माफी दी तो वो होली रोमन एम्परर बन के गया. क्यों? क्योंकि उसके लिए मीनिंगफुल था. क्यों मीनिंगफुल था? डोमिनेंट डिस्कोर्स था क्रिश्चियनिटी का. तो जब एक डिस्कोर्स डोमिनेंट होता है तो लोगों के लिए उस चीज को कबूल करना आसान होता है. इनको अगर मैं ये कहूँ कि अबे भाई ये क्या तुम इंस्टीट्यूशनलाइजेशन के जरिए कोई ऐसा चक्कर हो सकता है, आप धड़ाधड़ इदारों से आर्टिस्ट निकालो. इज इट पॉसिबल टू असेस the creativity of an individual on what ground? तो अगर आप मिशेल फुगो, मैं सिंबल को मटेरियल भेजूंगा और वो पता नहीं क्यों नहीं पहुंचा. उसमें हमने वो पहले भेजा ही इसलिए था मैंने कि वो मिल जाता तो अगर आप लोग उसको देखते तो ज्यादा बेहतर. आप लोग क्रिटिसाइज भी कर सकते थे मेरे लेक्चर को भी, मैं आर्ग्यू भी कर सकता था. वो ही कहता है कि जब आप कहते हैं कि मैंने क्या एक्सपीरियंस किया तो आप एस्थेटिक्स के डोमेन से निकल जाते हैं, आप आ जाते हैं नॉलेज के डोमेन में. नॉलेज, तो वो कहता है कि मॉडर्निज्म की स्ट्रेंथ है विल टू नॉलेज, और आर्टिस्ट जो थे विल टू ट्रूथ थे. तो जब आप कहते हैं कि ये एक इदारा बना दिया इसमें अब आप पास हो गए, तो क्या मतलब पास हो गए? इज देयर एनी कॉन्ट्रडिक्शन इन एस्थेटिक्स पॉसिबल? कॉन्ट्रडिक्शन एस्थेटिक्स में पॉसिबल है? कॉन्ट्रडिक्शन इज अ रैशनल फैकल्टी, रैशनैलिटी में होती है कॉन्ट्रडिक्शन. तो प्रॉब्लम ये होता है कि जब हम इनको ये बताते हैं, हंसते रहते हैं, तालियों में पीटते हैं, पता नहीं कब तू क्या पढ़ाता रहता है हमें तो वो ही करना है जो हम करेंगे. तो ये लोग बेसिकली ये क्या सोचते हैं कि ये नहीं हो सकेगा, ये नहीं होगा, ये नहीं हो सकता. ये इसलिए नहीं समझते हैं कि डिस्कोर्स डोमिनेंट है, डिस्कोर्स कमजोर हो जाएगा. पता नहीं क्या क्या बोलते थे लोग क्या कहते थे. यानी कि लोगों के लिए कंसीव करना मुमकिन नहीं है ना कि 300 साल तक आप प्राइस को कंट्रोल कर लें और लोग सुन लें. ताजिर भी तो थे ना, वो भी तो ताजिर ही थे ना भाई, वो कैसे सुन लेते थे? वो क्या करते थे वो उनके साथ? वो डिस्कोर्स डोमिनेंट था. वो कहते थे बेटा जहन्नुम में जाओगे तो, और मैं सिफारिश करूंगा इसको जहन्नुम के सबसे नीचे दर्जे में डाल. क्यों? क्योंकि मेरे सर पे होली घोस्ट है. अब अगर कोई कहे मेरे सर पे होली घोस्ट है, क्या करेंगे लोग? तालियां पीटेंगे. होली घोस्ट है इनके सर के ऊपर और ये तमाशे कर रहे हैं. होली घोस्ट, मैं ही हूं घोस्ट. तो क्यों? क्योंकि डोमिनेंट नहीं रहा डिस्कोर्स. अगर वो आपने वो फिल्म देखी हो कन्फेशन ऑफ एमिली रोज, किसी ने देखी है वो? अगर वो आप देखें तो उसके अंदर वो ट्रू स्टोरी है, उसके अंदर एमिली के ऊपर जिन चढ़ जाते हैं तो वो बहुत तकलीफ में आ जाती है. वो एग्जॉर्सिज्म करने की कोशिश करता है पादरी, उसमें वो नाकाम हो जाता है. बाद में ये होता है कि वो लड़की भूख से मर जाती है, तो उसको केस चल जाता है. केस चलता है तो उसको पकड़ के अदालत में ले आते हैं. साइकियाट्रिस्ट आते हैं कि ये बकवास करता है, ऐसा कुछ नहीं होता, कोई एग्जॉर्सिज्म नहीं होता है. तो जब बिल्कुल वो फंस जाता है तो वो एक लेटर दिखाता है. प्रीस्ट एक लेटर देता है और लेटर जो है वो एमिली का लिखा हुआ लेटर. एमिली कहती है कि जब एग्जॉर्सिज्म की कोशिश की इन्होंने और एग्जॉर्सिज्म की कोशिश में ये नाकाम हो गए, तो मैं सोई रात में
और वो जो मेरे पे जो डीमंस थे वो इतने ताकतवर थे कि पोप उनको वो प्रीस्ट उसको शिकस्त नहीं दे सका और वो खूब हंसे इसके ऊपर और इसको डरा के भगा दिया. तो मैं जब होश में आई तो मैंने खुदा से शिकायत की कि मैं वर्जिन भी थी और मैं नेक भी थी और मैं चर्च भी जाती थी और फिर भी मेरे ऊपर ये चढ़ गए और तूने मुझे बचाया नहीं. तो खुदा ने उससे कहा कि एमिली तुम्हारे पास तुम्हें मैं चॉइस देता हूँ. चॉइस ये है कि तुम थक गई इनसे लड़ते हुए तो तुम मेरे पास आ जाओ, छोड़ दो अपनी बॉडी, बॉडी से बाहर निकल जाती है तो तुम छोड़ दो, लेकिन मैंने तुम्हें बचाया इसलिए नहीं कि तुम नेक हो और तुम्हारी स्प्रिट फाइट कर सकती थी और तुम्हारे जरिए मैं दुनिया को बताना चाहता था कि स्प्रिट एग्जिस्ट करती है. ये मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड जो भूल गई है तुम्हारे जरिए मैं दिखाना चाहता हूँ इनको. तो क्या तुम ये तकलीफ